और हम लोग को चंदा में 2 बुलेट ट्रेन दिया है फ्री में, लेते जाओ। अपने यहाँ देखिए ना, खेत उत में होता है ना, परवल और तुरेगा, कोई आदमी देखता है, एक शहर का आदमी आया है, वो देखेगा अरे तुरी को परवल तुरा रहा है, तो देहात का आदमी तन से उठा के ले ले जा, हाँ हाँ चाचा ले लीजिए, खाइए, हाँ खाइए। हमारे भारत की स्थिति हो गया है। जापान 1960 से बुलेट ट्रेन चला रहा है, हम भारतीय झांक रहे थे, उरी तुरी का सड़क दे ट्रेन भाग गया, उरी तुरी। तो जापान ने कहा ओहो हेलो 2 ट्रेन लेके जा, चला लिया, जा जा जा।